Welcome to English class. Myself, your English teacher Mahasweta Das, going to teach you English book, chapter 6, page number 20. Page number 20. Page number 20, chapter 6. Okay. Learn to read. Learn to read the sound of O. Sound of O. Sound of O. O की आवाज़ पढ़ेंगे और याद करेंगे. ओके. ओ FOX फॉक्स. ए के लिए ओ, FOX के लिए फॉक्स. ओ फॉक्स. अ मीन्स एक, फॉक्स मीन्स लोमड़ी. अ फॉक्स मीन्स एक लोमड़ी. अ BOX बॉक्स. अ बॉक्स मीन्स एक बक्सा. एक बक्सा. अ बिग बॉक्स. अ BIG बिग. बिग मीन्स बड़ा. अ मीन्स एक, बिग मीन्स बड़ा. एक बड़ा बॉक्स मीन्स बक्सा. एक बड़ा बक्सा. द THE द. FOX फॉक्स. द फॉक्स इज IS इज. IS इज. ON ऑन. ON ऑन. THE द. THE the. BOX box. BOX box. The fox is on the box. The means वही. वह मीन्स वही जो फॉक्स के बारे में हम पढ़े थे. और फॉक्स वही फॉक्स कहाँ पर है? इज है. ऑन द बॉक्स. बॉक्स के ऊपर. ऑन मीन्स ऊपर. ON ऑन. ऑन मीन्स ऊपर. द बॉक्स मीन्स वही बक्सा के ऊपर है. कौन है? ना फॉक्स है. द फॉक्स इज ऑन द बॉक्स. लोमड़ी वही लोमड़ी वही लोमड़ी वही बक्से के ऊपर है. अ POPE पोप. अ पोप एक धर्मगुरु. चर्च में जो रहते हैं, चर्च में क्रिश्चियन लोग के चर्च में जो धर्म गुरु होते हैं उनको पोप बोला जाता है. अ पोप. ओ अ पोप एक धर्म गुरु. अ बॉय एक लड़का. अ फैट बॉय एक. फैट मीन्स मोटा. FAT फैट. फैट मीन्स मोटा. BOY बॉय. बॉय मीन्स लड़का. अ फैट बॉय एक मोटा लड़का. अ पोप एंड अ बॉय एक धर्मगुरु एंड एक लड़का. एक धर्मगुरु एंड और. एंड मीन्स और. अ बॉय एक लड़का. अ COW काऊ. अ काऊ एक गाय. अ DOG डॉग. अ डॉग एक कुत्ता. अ काऊ एक गाय. अ डॉग एक कुत्ता. अ बिग काऊ एक बड़ा गाय. बिग मीन्स बड़ा. अ बिग मीन्स एक बड़ा. काऊ मीन्स गाय. एक बड़ा गाय. द काऊ इज बिग. वही
गाय बड़ा है। वही गाय कैसा है ना, बड़ा है। बड़ा का इंग्लिश BIG, बिग होती है। ओके। द काउ इज नियर अ डॉग। वही गाय, द काउ वही गाय, नियर मीन्स पास, नियर मीन्स पास, NEAR नियर मीन्स पास, और डॉग एक कुत्ता। वही गाय वही एक कुत्ता के पास है। ओके। वही गाय जो मोटा गाय है, एक बड़ा गाय है, बड़ा गाय है, बिग काउ, द काउ वही बड़ा गाय, इज नियर अ डॉग एक कुत्ता के पास है, एक कुत्ता के पास है। ओके। दीज आर सम हार्ड वर्ड्स फॉर अस। बिग मीन्स बड़ा, ऑन मीन्स ऊपर, पोक मीन्स some new words for you. पोप मीन्स क्रिश्चियन, धर्म गुरु, चर्च में रहते हैं। फैट मीन्स मोटा, एंड मीन्स और, नियर मीन्स पास। ओके। थैंक यू फॉर लिसनिंग मी। टेक केयर।